हेलो गाइस, आई एम ज़ुबैर खान फ्राम जी-टेक आईफोन ट्रेनिंग सेंटर मुल्तान। आज हमारे पास आईफोन 16 प्रो मैक्स आया है। रैम रिलेटेड इशू था, रैम रिप्लेस कर दिया है, फ़ोन वर्किंग कंडीशन में है। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करता हूं किस मेथड से हमने रैम को रिप्लेस किया है। अगर आप भी टेक्नीशियन हैं और पहले से आईफोन का काम कर रहे हैं और काम करते हुए आपको डर लगता है, प्रॉब्लम डायग्नोस नहीं हो पा रही, स्कीमेटिक्स को रीड नहीं कर पा रहे, ब्लॉक डायग्राम को रीड नहीं कर पा रहे, तो आप हमारा नेक्स्ट बैच ज्वाइन कर सकते हैं या जी-टेक आईफोन ट्रेनिंग सेंटर मुल्तान विज़िट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट बैच के लिए हमारी बुकिंग स्टार्ट है। अगर आप अपनी सीट कंफर्म करना चाहते हैं तो हमसे रब्ता करें, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड सीट अवेलेबल होती हैं। नेक्स्ट किसी प्रॉब्लम के लिए मैं आप लोगों के साथ नया केस डिस्कस करूंगा। अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।